स्वाध्याय कक्षा आठवी विषय हिंदी पाठ चौथा गाव शहर सूचना के अनुसार कृतिया करो एक तुलना करो गाव शहर खाली होता जा रहा है शहर में भीड़ बढ़ रही है गांव की जिंदगी में भागम भाग नहीं है शहर की जिंदगी में बहुत भागम भाग है गांव का शहरीकरण होने लगा है शहर और विकसित हो रहे हैं उचित जोड़िया मिलाओ आ, आ मेट्रो शहर पीपल गांव पूर्ण करो गांव का देखना टुकुर टुकुर दो शहर का देखना दीदा फाड़कर एक शब्द में उत्तर लिखो एक लाड लैक डाकर चलने वाली गैया पत्ते झरा हुआ वृक्ष बदले से लगते हैं सूर जहां तिल रखने की जगह नहीं है शहर भाषा बिंदु पाठ्यपुस्तक के पाठों से विलम्ब और समानार्थी शब्द ढूंढकर उनकी सूची बनाओ और उनके अलग अलग वाक्य में प्रयोग करो समानार्थी शब्द पशुता पशुत्व अच्छे ज्ञान से मनुष्य की पशुता कम हो जाती है नाखून बढ़ाना पशुत्व की निशानी है विवश बेवश प्रकृति के कोप के समक्ष सब विवश हो जाते हैं लगातार बारिश के कारण पूरा शहर बेबस नजर आ रहा था क्रोध गुस्सा क्रोध स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता बात-बात पर गुस्सा करना अच्छी आदत नहीं है जवान युवा शाम जैसे जवान पूरे शहर में न था अवस्था में जोश अपनी चरम सीमा पर होता है। सुंदर, खूबसूरत, बगीचे में फूलों पर सुंदर तितलियां मंडरा रही है पूर्णिमा में चांद की रोशनी में ताजमहल बहुत खूबसूरत दिखता है लोम शब्द गांव शहर मेरा गांव बहुत सुंदर है मेरा शहर बहुत बड़ा है सुख दुख सुख आने पर ज्यादा उछलना नहीं दुख आने पर ज्यादा घबराना नहीं प्रश्न प्रश्न आसान तो कुछ प्रश्न कठिन होते हैं हर प्रश्न का उत्तर होता ही है बूढ़ा जवान हर आदमी एक न एक दिन बूढ़ा होता ही है जवानों की प्रगति पर देश की प्रगति निर्भर है और पंची के बीच का संवाद लिखो वृक्ष कैसे हो पंची बेटा पन्ची, मैं ठीक अंकल आप कैसे हो वृक्ष मैं भी ठीक हूँ बस आजकल मनुष्य से बहुत परेशान हूँ पंची क्या हुआ अंकल वृक्ष मैं सब की इतनी मदद करता हूँ और यह मुझे ही काटने की जोर सलाह करते हूँ पंची ये तो गलत है आप तो हम सबका भी सहारा हो आप नहीं रहोगे तो हम कैसे रहेंगे वृक्ष यही तो बात इनको समझ नहीं आती हमें ही नुकसान पहुँचा रहे हैं पंची, आप दुखी ना हो कभी तो इंसान को समझ आएगा वृक्ष जब तक इंसान को समझ आएगा तब तक बहुत देर हो चुकी होंगी